सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और इसी के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या भी हर घर में देखने को मिल रही है। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी को ये प्रॉब्लम्स कॉमन रूप से हो रही है। बहुत ही इफ़ेक्टिव उपाय है, आपको एक कच्ची हल्दी का टुकड़ा जो सिर्फ़ सब्ज़ी वाले के पास मिलेगा, वो आपको लेना है, उसको क्रश करके 1 ग्लास पानी में बॉयल करना है। जब वो हाफ़ रह जाए, तो उसे चाय की तरह जैसे पीते हैं, वैसे ही गरम-गरम पीना है। आप इसे पर डे पीजिए और यकीन मानिए आप सर्दी खाँसी, जुकाम इससे बहुत हद तक बच जाएँगे और घर में सभी को दीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है, आप इसे आज़माइए और सर्दी खाँसी से पूरी तरीके से बचिए।